हमारी शुरुआत जीरो से हुई। ना कोई चांदी का चम्मच, ना सिर पर किसी का हाथ। दुनिया को हमारे सपने सिर्फ सपने लगे और हम हर सपने को मंजिल में बदलते गए। ना जिंदगी में कोई स्क्रिप्ट मिली, ना कोई नक्शा, बस एक जज्बा जो सोने को राजी नहीं था, क्योंकि विरासत थमाई नहीं जाती, बनाई जाती है। हम वो हैं जो सपनों का पीछा नहीं करते, उन्हें हकीकत में बदलते हैं।